हेलो, आई एम आबिदा एंड वेलकम टू माय फ्लेवर्स। आज हम होममेड कफ ड्रॉप्स या थ्रोट लॉजेंजेस बनाएंगे। ये कफ ड्रॉप्स नॉर्मल खांसी, गले की खराश व गले के दर्द को दूर करने की बहुत ही हेल्पफुल होम रेमेडी है। ये टेस्ट में बहुत ही अच्छी होती है और आप इसे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। अगर आपको मेरी ये होम रेमेडी पसंद आए तो प्लीज इसे लाइक करें और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करें, जिससे कि आपको मेरी हर वीडियो के अपलोड की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। कफ ड्रॉप्स बनाने के लिए हमें चाहिए 1 कप चीनी, 1/3 कप पानी, 1 टेबलस्पून लेमन जूस, 1 टेबलस्पून शहद, 1 टीस्पून अदरक का रस। अदरक का रस लेने के लिए आप अदरक को ग्रेट कर लें और उसे स्ट्रेनर में दबाते हुए छानकर उसका रस निकाल लें। 13 से 14 लौंग लेकर इसे खरल में कूटकर इसका पाउडर बना लेंगे। 2 टेबलस्पून पाउडर्ड शुगर और 1 टीस्पून सौंठ या अदरक का पाउडर लेंगे। अगर आप फ्रेश अदरक जूस नहीं ले रहे हैं तो सौंठ की क्वांटिटी 1.5 टीस्पून कर लें। कफ ड्रॉप्स बनाने के लिए सबसे पहले हम उसके लिए एक बटर पेपर लेंगे और उसके ऊपर थोड़ा सा पाउडर शुगर स्प्रिंकल करके इसे तैयार करके साइड में रख लेंगे। अब एक सॉस पैन लेकर उसमें चीनी और पानी डालकर गैस का फ्लेम ऑन कर लेंगे। अब हम चीनी और पानी में बॉईल आने तक इसे मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। इसे लगातार चलाते रहेंगे। चीनी में बॉईल आ गया है। अब हम इसमें एक एक करके अदरक का जूस, लौंग का पाउडर, जिंजर पाउडर और लेमन जूस डालकर मिलाते जाएंगे। फ्लेम को मीडियम से लो करके इस मिक्सचर को हमें थिक होने तक पकाना है। देखिए मिक्सचर काफी थिक हो गया है। अब हम इसमें शहद डाल देंगे। इसे मिक्स कर लेंगे और कुछ देर और पकने देंगे। क्रंची कैंडीज बनाने के लिए हमें इस मिक्सचर की परफेक्ट कंसिस्टेंसी चाहिए और वो चेक करने के लिए हम एक कटोरी में बिल्कुल ठंडा पानी लेंगे और उसमें इस मिक्सचर की कुछ ड्रॉप्स डाल देंगे। फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और इन ड्रॉप्स को हम पानी में 15 से 20 सेकंड के लिए सेट होने के लिए रहने देंगे। 20 सेकंड बाद ड्रॉप को पानी से निकालकर इसे दबाकर चेक करेंगे। देखिए ये ड्रॉप अभी सॉफ्ट है। इससे अगर हम कैंडी बनाएंगे तो ये दांतों पर चिपकेगी, तो इसलिए हम इस मिक्सचर को अभी कुछ देर और पकाएंगे। कुछ देर पकाने के बाद हम फिर से पानी में कुछ ड्रॉप्स डालकर चेक करेंगे। देखिए इस बार ड्रॉप एकदम हार्ड हो गई है। आप इसे हाथ से तोड़कर या फिर दांत से चबाकर चेक कर सकते हैं। ये बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं होनी चाहिए। अभी हमारा ये मिक्सचर बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी का है, तो हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। मिक्सचर को अच्छे से मिक्स करके इसके झागों को बैठने देंगे। अब इस गरम मिक्सचर को स्पून से इस तरह से थोड़ा थोड़ा करके बटर पेपर पर डालते जाएंगे। सभी ड्रॉप्स डल गई हैं। अब इन ड्रॉप्स के ऊपर हम फिर से पाउडर शुगर स्प्रिंकल कर देंगे। पाउडर शुगर कैंडीज को आपस में चिपकने से बचाती है। हमें ड्रॉप्स डालते ही उस पर पाउडर शुगर स्प्रिंकल करनी है, जिससे कि गर्म ड्रॉप्स पर पाउडर शुगर अच्छे से चिपक जाए। अब इन ड्रॉप्स को हम कुछ देर के लिए सेट होने के लिए छोड़ देंगे। कैंडीज ठंडी हो गई हैं और ये अच्छे से सेट हो गई हैं। देखिए कितनी इजीली बटर पेपर से निकल जाती हैं। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो आप इन कैंडीज को किसी प्लेट या ट्रे में भी बना सकते हैं। उसके लिए भी आप बिल्कुल इसी तरह से प्लेट पर या ट्रे पर पाउडर शुगर फैलाएंगे और उसके ऊपर इस मिक्सचर की ड्रॉप्स डाल देंगे। इन ड्रॉप्स को प्लेट से निकालने के लिए आप इस तरह का बटर नाइफ ले सकते हैं, क्योंकि ये प्लेट से थोड़ी सी मुश्किल से निकलती हैं। हमारी सभी कफ ड्रॉप्स बनकर तैयार हैं। इन्हें किसी एयरटाइट कंटेनर में ट्रांसफर करके इन्हें स्टोर करेंगे। इन्हें पाउडर शुगर के साथ ही स्टोर करें, इससे ये आपस में चिपकेंगे नहीं। अब जिस बर्तन में हमने ये मिक्सचर बनाया था, मैं उसे आपको साफ करने का बहुत ही इजी तरीका बताती हूँ। क्योंकि इसमें हमने शुगर को कैरेमलाइज्ड किया था, तो ये आप कितने ही देर पानी में भिगो लें फिर भी साफ नहीं होगा। इसके लिए हम इस पैन में पानी डाल देंगे और इसका स्पून भी इसी में डाल देंगे। अब इस पैन को हम मीडियम से लो फ्लेम पर गैस पर चढ़ा देंगे। जैसे जैसे पानी गर्म होता जाएगा, इसके साइड में लगा कैरेमल भी मेल्ट होने लग जाएगा। अब चम्मच से पैन के साइड में लगे मिक्सचर को पानी से वॉश करते जाएंगे। गर्म होने पर ये बहुत ही इजीली उतर जाता है और इसमें आपको बिल्कुल भी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। देखिए पूरा पैन और स्पून अच्छे से साफ हो गया है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इस पानी को फेंककर इस पैन को नॉर्मल तरीके से वॉश कर लेंगे। आपको मेरी ये रेसिपी और टिप कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताएं।
अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। सभी रेसिपीज को रिटर्न में देखने के लिए मेरी वेबसाइट को विजिट करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। हैव अ फ्लेवरफुल ईटिंग।